अस्सलाम वालेकुम गाइस जैसे कि आप जानते हैं अली बर्ड्स चैनल। तो माशाल्लाह ये मेरे बर्ड्स हैं और माशाल्लाह इनके पास ब्रीडिंग चल रही है, तो बहुत अच्छी प्रोग्रेस है इनकी। और मैं इनको प्रॉपर्ली टाइम दे रहा हूँ, प्रॉपर्ली इनको फूड वगैरह सारा कुछ देता हूँ, मिक्स कंगनी वगैरह, मिक्स फूड, उसके बाद ग्रीन फूड, उसके बाद सॉफ्ट फूड वगैरह सब कुछ मैं दे रहा हूँ। तो मैं आस्ता आस्ता इन सब चीज़ों पे आपको गाइड करूँगा और इन सब चीज़ों पे वीडियो बनाऊँगा। तो जिस किसी ने ऑस्ट्रेलियन बर्ड्स रखे हुए हैं या किसी को अगर मेरे से चाहिए हो तो मुझसे कॉन्टेक्ट भी कर सकता है। किसी को कोई मसला मसाइल पेश आ रहा हो तो रब्ता कर सकता है, कमेंट करते या व्हाट्सएप पे मेरे से रब्ता कर लें। तो उम्मीद है कि आप सबको मेरी वीडियोस अच्छी लगती होंगी। तो यार लाइक कर दिया करो, बड़ी मेहनत से वीडियो बनाते हैं क्योंकि टाइम इसमें ना काफ़ी वेस्ट हो जाता है। तो और दोपहर जो है इनकी कुनालियों की सफाई रखा करें, केज वगैरह की सफाई रखा करें, क्योंकि ये जो है सफाई के बगैर ना सही सिस्टम नहीं चलते हैं।